नवंबर 2022। ठंड धीरे धीरे बढ़ रही थी, लेकिन इस शहर में एक कहानी ऐसी थी जिसने ठंड नहीं रोंगटे खड़े कर दिए। कहानी शुरू होती है मुंबई से। श्रद्धा वोकर एक काम सी लड़की, नौकरी करती थी, सपने देखती थी, अपनी जिंदगी अपने तरीके से जीना चाहती थी। वहीं उसकी मुलाकात होती है आफ्ताब पूनावाला से। दोनों की पहचान एक डेटिंग ऐप से होती है। बात बढ़ती है, प्यार होता है और फिर दोनों साथ रहने लगते हैं। शुरुआत में सब कुछ ठीक लगता है, लेकिन धीरे धीरे रिश्तों में दरारें आने लगती हैं। श्रद्धा के दोस्त बाद में बताते हैं कि आफ्ताब उस पर शक करता था, मारपीट करता था और उसने ये भी बताया कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो इसका जिम्मेदार आफ्ताब होगा। साल 2022 की शुरुआत में दोनों मुंबई छोड़ देते हैं और दिल्ली आ जाते हैं। दिल्ली के मेहरौली इलाके में छतरपुर पहाड़ियों के पास एक छोटा सा फ्लैट किराए पर लेते हैं। 16 मई 2022 यही वो तारीख है जहाँ से सब कुछ बदल जाता है। उस दिन श्रद्धा और आफ्ताब के बीच जोरदार झगड़ा होता है। झगड़ा इतना बढ़ जाता है कि आफ्ताब गुस्से में श्रद्धा का गला दबा देता है। श्रद्धा वहीं मर जाती है। अब यहाँ से शुरू होता है वो हिस्सा जिसने पूरे देश को हिला दिया। आफ्ताब घबरा जाता है। रात के समय वो श्रद्धा के शरीर को बाथरूम में ले जाता है, एक आरी खरीदता है और अगले कई घंटों में श्रद्धा के शरीर के 35 टुकड़े कर देता है। ये सुनना आसान नहीं है, लेकिन यही सच्चाई है। इन टुकड़ों को वो प्लास्टिक बैग्स में भरता है और एक नया फ्रिज खरीद लाता है। हाँ, एक फ्रिज, ताकि शरीर के टुकड़े खराब ना हो। अगले 18 दिनों तक आफ्ताब एक एक करके श्रद्धा के शरीर के टुकड़े दिल्ली के अलग अलग जंगलों में फेंकता रहता है। दिन में वो सामान्य जिंदगी जीता है, नौकरी करता है, दोस्तों से मिलता है, लेकिन सबसे डरावनी बात, और उसी घर में रहता है जहाँ श्रद्धा मारी गई थी। वो उसी फ्रिज से पानी पीता है, उसी किचन से खाना बनाता है और उसी बेड पर सोता है। उधर मुंबई में श्रद्धा के पिता परेशान हो चुके थे। कई महीनों से बेटी से कोई संपर्क नहीं था। आखिरकार नवंबर 2022 में वो दिल्ली पुलिस में शिकायत दर्ज कराते हैं। पुलिस आफ्ताब को बुलाती है। शुरुआत में वो कहानी बनाता है, कहता है श्रद्धा मुझे छोड़कर चली गई थी, लेकिन पुलिस को शक हो जाता है। जब सख्ती से पूछताछ होती है और जो कबूलनामा देता है वो पुलिस वालों को भी हिला देता है। इसके बाद पुलिस श्रद्धा के शरीर के टुकड़े ढूंढने जंगलों में जाती है। मेहरौली, छतरपुर, गुरुग्राम के आसपास के इलाकों में हड्डियां मिलती हैं, लेकिन पूरा शरीर कभी नहीं मिल पाता। इस केस में सबसे बड़ी बहस ये उठती है, क्या ये सिर्फ एक मर्डर था? श्रद्धा ने मदद मांगी थी दोस्तों से, सोशल मीडिया पर, लेकिन कोई ठोस मदद नहीं मिल पाई। आज श्रद्धा नहीं है, लेकिन उसकी आवाज, उसकी कहानी हमारे सामने एक सवाल छोड़ जाती है। जब कोई लड़की डर में जी रही हो, जब वो कह रही हो कि मुझे खतरा है, तो क्या तब हम उसकी सुनते हैं, या तब जब बहुत देर हो चुकी होती है? ये कहानी सिर्फ श्रद्धा की नहीं, ये कहानी है उस हजारों लड़कियों की जो रिश्ते के नाम पर चुपचाप हिंसा सहती रहती हैं। और यही वजह है, ये सिर्फ एक क्राइम नहीं, बल्कि हमारे समाज के लिए एक चेतावनी है। तो मिलते हैं आपसे किसी और घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।